एक गरीब बच्चा रामू जंगल में भटक रहा था। भूखा और थका, उसे एक बतख का अंडा मिला। उसने सोचा, इसे खा लूं, लेकिन दिल ने कहा, नहीं, इसे लौटा दो। उसने अंडा बतख के घोंसले में रख दिया। बतख की माँ ने देखा और खुश होकर रामू को एक चमकता पंख दिया। गांव में उस पंख को बेचकर रामू को खाना और कपड़े मिले। उसकी ईमानदारी ने उसका जीवन बदल दिया।